الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين، لو عذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. آج کی تراویح میں 19واں جز پڑھا گیا، جس میں ہم نے سورہ فرقان کا آخری نصف حصہ اور سورۃ الشعراء مکمل اور سورۃ النمل کا ابتدائی نصف حصہ سنا ہے. بہت سارے مضامین ہیں آج کے اس پارے میں. درس کے لیے میں نے سورۃ النمل کی آیت کا انتخاب کیا ہے. سورۃ النمل میں اللہ تعالیٰ نے اپنے دو جلیل قدر پیغمبروں کا تذکرہ فرمایا ہے، حضرت داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام. حضرت سلیمان علیہ السلام داؤد علیہ السلام کے بیٹے ہیں، داؤد علیہ السلام سلیمان علیہ السلام کے باپ ہیں. انبیاء و رسول علیہم الصلاۃ والسلام میں ان دو پیغمبروں کی بڑی خصوصیتیں ہیں، حضرت داؤد اور سلیمان علیہ السلام کی. ان میں سے ایک یہ کہ اللہ نے ان دونوں کو نبوت اور رسالت کے ساتھ ساتھ حکومت اور خلافت بھی عطا کی تھی. یہ نبی اور رسول بھی تھے اور اپنی جگہ حاکم اور خلیفہ وقت بھی تھے. اور دوسری بات یہ ایک کہ اللہ نے ان دونوں پیغمبروں کو بڑی نعمتوں سے نوازا تھا، علوم و فنون سے نوازا تھا، بڑی قابلیتیں تھیں، بڑی صلاحیتیں تھیں. اسی لیے یہ دونوں اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہوئے کہتے ہیں، الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عباده المؤمنین، کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں بے پناہ علوم فنون قابلیتوں کے ذریعے سے اپنے بہت سارے بندوں پہ فضیلت عطا کی ہے. عام طور پر ہوتا یہ ہے، انسان کو کوئی خوبی مل جائے، کوئی کمال مل جائے تو وہ تکبر کا شکار ہو جاتا ہے، مغرور ہو جاتا ہے. یہ نبی تھے، یہ انبیاء تھے، اللہ کی دی ہوئی غیر معمولی نعمتوں کو حاصل کرنے کے بعد ان کے اندر اتنی زیادہ عاجزی، انکساری اور اتنا ہی زیادہ تواضع کا انہوں نے مظاہرہ کیا اور اللہ رب العزت کا شکر ادا کیا کہ شکر ہے پروردگارا کہ تو نے ہمیں ایسی نعمتوں سے نوازا، ایسے علوم و فنون سے نوازا جو تیرے بندوں میں سے اکثر کے پاس نہ آئے. لوہا، اللہ اکبر، داؤد علیہ السلام ان کے لیے لوہا نرم کر دیا گیا تھا، لوہے کو موڑ کر ایسی ایسی چیزیں بناتے تھے داؤد علیہ السلام جو ماہر سے ماہر لوہار بھی ہسٹری میں نہیں کر سکا تھا. سلیمان علیہ السلام کے لیے تانبے کا چشمہ بہا دیا تھا اللہ نے. بہرحال قرآن میں یہ مضمون سورہ سبا میں، سورہ انبیاء میں کئی جگہ آیا ہے. تو بڑی قابلیتوں سے اللہ نے ان دو پیغمبروں کو نوازا تھا. جو آیت میں نے پڑھی ہے اس آیت کا تعلق حضرت سلیمان علیہ السلام سے ہے. سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے جو قابلیتیں عطا کی تھی اس میں سے آپ جانتے ہیں، پرندوں سے بات کرتے تھے، وہ پرندوں کی گفتگو سمجھتے تھے، پرندوں کی بولی جانتے تھے، پرندہ کیا کہہ رہا ہے سمجھتے تھے.
उससे हम कलाम होते थे, गुफ्तगु करते थे परिंदों से। तो एक मर्तबा अपनी किसी मुहिम पे सुलेमान अलैहिस्सलाम निकले, बड़ा लाओ लश्कर लेकर। और इस मुहिम में कौन कौन थे? एक तरफ इंसानों का काफिला था, एक तरफ इस सफर में इंसानों के साथ जिन्नात का एक काफिला था, फिर इसी सफर में जिन्नात के अलावा परिंदों का एक काफिला था। एक बड़ी फौज लिए हुए सुलेमान अलैहिस्सलाम कहीं चले जा रहे थे, जिन्नात भी, इंसान भी, परिंदे भी। और सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास गैर मामूली नज्म व नस्क, जिसे आप डिसिप्लिन कहते हैं, कोई भी काम करना एक नज्म के साथ करना, एक डिसिप्लिन के साथ करना। इसीलिए चूंकि ये लाओ लश्कर और फौज बहुत बहुत बड़ी थी, रास्ते में जा बजा रुकते थे सुलेमान अलैहिस्सलाम, हाजिरी लेते थे, कोई गायब तो नहीं हो गया है बिना परमिशन के। तो वो कुरान कहता है कि उन्होंने चलते हुए रास्ते में अपने पूरे काफिले को रोककर परिंदों की हाजिरी ली, परिंदों में जायजा लिया कि कौन है कौन नहीं है। वतफक्कद अत्तैर, सुलेमान ने परिंदों का जायजा लिया, हाजिरी लेते ना हॉस्टल में, एक वार्डन जो है हाजिरी लेता है कौन है कौन नहीं है। परिंदों की हाजिरी ली सुलेमान अलैहिस्सलाम ने सफर में कि कोई परिंद कौन है कौन नहीं है। तो देखा कि ये हुदहुद नजर नहीं आ रहा है। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा मैं लिया ला अरल हुदहुद, क्या बात है हुदहुद नहीं दिख रहा है मुझे, यानी कहीं ऐसा तो नहीं कि मौजूद है और परिंदों की भीड़ में मुझे नहीं दिख रहा, ऐसा तो नहीं ना। अमकान मिन अल गाइबीन, क्या सचमुच गायब है क्या हुदहुद? और अगर गायब है तो सुलेमान अलैहिस्सलाम को गुस्सा आ गया, मेरी परमिशन के बगैर कैसे गया हो, मेरी इजाजत के बगैर कैसे गया हो। सुलेमान अलैहिस्सलाम का गुस्सा मुलाहजा कीजिए, कहते हैं लव अज़िबन्नहु अज़ाबन शदीदा अव लअज़बहन्ना, कहा कि बिना परमिशन के कैसे गया हो, आने दो उसको, सख्त सजा दूंगा या जबा कर डालूंगा उसको। परिंदा डिसिप्लिन को फॉलो नहीं किया, एक नबी को उस पर इतना गुस्सा आ रहा है, इससे अंदाजा करो कि किसी भी मामले में डिसिप्लिन को फॉलो करना कितना जरूरी होता है, कितना गुस्सा आ रहा है। नबी इरादा कर रहे हैं कि जबा कर दूंगा उसको, जैसे इंसानों में बोलते कत्ल कर डालूंगा, बिना इजाजत के जाने पर सुलेमान अलैहिस्सलाम कह रहे जबा कर डालूंगा इसको मैं। जब डिसिप्लिन फॉलो न करने पर परिंदा सजा का मुस्तहिक ठहरे, तो मुझ जैसे आप जैसे इंसान अगर फॉलो ना करें तो हम भी सजा के मुस्तहिक। बदरजे वाला अकल रखकर, नो पार्किंग एरिया है और खड़ा दिया गाड़ी, समझ रहे, डिसिप्लिन फॉलो करो। किसके लिए ये कानून बनता, निजाम बनता है? सबकी भलाई के लिए बनता है। इसीलिए कुरान कहता है कि किसी भी चीज का जो निजाम हो तो निजाम को फॉलो करते हुए चलो। कहते सुलेमान अलैहिस्सलाम को अभी गुस्सा किए हुए थोड़ी ही देर गुजरी थी, फमकथ गैर बाईद فقال احط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين। अभी इनका गुस्सा ठंडा भी नहीं हुआ था, हुदहुद आ पहुंचा, आके डायरेक्ट सुलेमान अलैहिस्सलाम से मुखातब हुआ, हम कलाम हुआ और पूरी शान से कहने लगा अहत बिमा लम तुहित बिह, सुलेमान एक ऐसा इंफॉर्मेशन मेरे पास है जो आपको नहीं मालूम है, आपके पास नहीं है। अल्लाह अल्लाह, एक परिंदा क्या बोल रहा है पैगंबर से, एक ऐसी खबर मैं इस वक्त अपने पास रखता हूं जो खबर आपको नहीं है। पता चला परिंदों का भी अकीदा है कि नबी गैब नहीं जानते हैं, है ना, नबी गैब नहीं जानते हैं, परिंदों का भी वही अकीदा है। अच्छा क्या है इंफॉर्मेशन? कहा कि वजीतुका मिन सबइन बिनबइन यकीन, कहा कि मैं जो यहां से अलग गया ना, मैं उड़ के यमन गया,
यमन, और यमन से वो कौम सबा की एक यकीनी खबर लेके आपके पास आया हूं मैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या है खबर और क्या है इंफॉर्मेशन। हुदहुद ने कहा मैंने कौम सबा में दो अजीब और गरीब बातें देखी हैं। पहली बात है सुलेमान, मैंने ये देखा है अजीब कौम है, औरत को बादशाह बना बैठी है, औरत हुकूमत कर रही है। बल्कीस जिसका नाम था ना, बल्कीस मलिका सबा, कौम सबा की हुक्मरान थी, उसका नाम था बल्कीस, वो हुकूमत कर रही थी। हाँ, परिंदे को ताज्जुब हुआ ये कैसे मर्द हैं जिन्होंने औरत को हाकिम बना रखा है। औरत का एक दायरा कार है, उसका एक मैदान है, उसका असल मैदान घर है, वो घर की मलिका है, वो घर में हुकूमत करे, वो अपने बच्चों पे हुकूमत करे, वो नई नस्लों को सवारे, समाज और सोसाइटी में आने वाला हर बच्चा इसकी गोद के मदरसे से फारिग होके आता है। औरत का करने का काम ये है कि समाज और सोसाइटी को अच्छी नस्लें फराहम करे मां बनकर, ये नहीं कि वो जो है कुर्सी पे बैठ के हुकूमत चलाए फला करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी अय्याम में जब आपको पता चला कि ईरानियों ने एक औरत को हाकिम बना दिया है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कैफ युफ्लिहु कौमुन वल्लौ अमरहुम इमरा, वो कौम कैसे कामयाब होगी जो एक औरत को अपनी बादशाह बना ले। हुदहुद की तबीयत और हुदहुद के मिजाज, हुदहुद का मिजाज भी औरत की हुकूमत को हजम न कर सका। कहा कि इन्नी वजदतु इमरातन तमलिकुहुम, मैंने देखा कि एक औरत बादशाह बनी बैठी है। हाँ है, वह ऊतियत मिन कुल्ली शय, गैर मामूली वसाइल हैं उसके पास, और खास तौर पर हुदहुद ने उसके तख्त का तज़किरा किया सुलेमान अलैहिस्सलाम के आगे, वलहा अर्शुन अज़ीम, कि सुलेमान उसका जो तख्त है ना वो देखने से ताल्लुक रखता है, बहुत ही मिसाली और गैर मामूली तख्त है। फिर दूसरी बात उसने कही हुदहुद ने कि जो दूसरी बात जो मेरे लिए नागवार गुजरी कौम सबा की, कहा वो उस कौम का शिर्क, उस कौम का शिर्क। कहा वजदतुहा व कौमहा यस्जुदून लिश्शम्स मिन दूनिल्लाह, मैंने इस मलिक सबा बल्कीस को भी और उसकी कौम को भी देखा, अल्लाह को छोड़कर सूरज के लिए सजदा कर रहे हैं ये लोग। وزين لهم الشيطان اعمالهم, और शैतान ने उनकी बदामालियों को उनको खुशनुमा कर दिखाया है, अपनी इस बद अकीदगी और गुमराही पे मस्त हैं ये लोग। अल्लाह अल्लाह, कितनी बड़ी बात है। इससे पता चलता है भाइयों, कायनात की ये बेजबान मखलूकात जिसे हम कहते हैं कि अकल नहीं रखती मखलूकात, अकल नहीं रखती, लेकिन अपने खालिक की पहचान जरूर रखती है, अपने खालिक की पहचान जरूर रखती है। वो समझती हैं कि तौहीद क्या है, शिर्क क्या है। ये परिंद, ये कायनाते परिंद चरिंद परिंद, ये हैवानात, ये चौपाए, ये जानवर, क्या आप समझते हैं ये तौहीद को नहीं जानते? वल्लाह लाजीम जानते हैं, ये जानते हैं कि तौहीद अल्लाह का हक है, ये जानते हैं कि शिर्क अल्लाह से बगावत है। और ये जब इंसान को अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह के दर पे झुकते हुए देखते हैं, ये मखलूकात दिल ही दिल में कुड़ती हैं कि कैसी गद्दारी कर रहा है ये इंसान, अपने खालिक व मालिक को भूलकर उसके दर को छोड़कर गैरों के दर पे झुका हुआ है। हाँ, महसूस करती है मखलूकात, ये और बात है जबान नहीं है तो इजहार नहीं कर सकती, जबान नहीं है तो इजहार नहीं कर सकती। सुलेमान अलैहिस्सलाम चूंकि उनकी जबान समझते थे, तो वहां परिंदे ने इंसान की इस गद्दारी का इजहार किया कि कैसे लोग हैं कि अल्लाह को छोड़कर सूरज के लिए सजदा कर रहे हैं, सूरज की परस्तिश कर रहे हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ये शिकायत सुनने के बाद उसी हुदहुद को दोबारा
मलिके सबा के पास एक पैगाम देकर भेजा। सबसे कहा, सबसे पहले कहा कि قال سننظر وصدقت ام كنت من الكاذبين, तुम्हारी ये रिपोर्टिंग जो है कहां तक तुम इसमें सच्चे हो या झूठे हो अभी मैं मालूम करता हूं। पता चला ये मखलूकात में भी झूठ पाया जाता है, ये मखलूकात में भी झूठ पाया जाता है, इसलिए सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा अभी मैं मालूम करता हूं कि तुमने सच कहा है या झूठ बोले हो। कैसे मालूम किया? इज़हब बिकिताबी हाज़ा, पुराने जमाने में आपको मालूम है ना, हाँ कबूतर, कबूतर पोस्टमैन का काम करता था, परिंदों के जरिए से पैगाम रसानी का काम होता था, तो हुदहुद भी वो काम करता था। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसी हुदहुद को एक लेटर दिया, एक पैगाम दिया, एक खत दिया, कहा कि जाओ मलिके सबा बल्कीस को दे आओ और वहां से देखो कि क्या जवाब आता है। इज़हब बिकिताबी हाज़ा फअल्क़ी इलैहिम, मेरा इस खत को ले जाओ उनके दरबार में डाल दो। सुम्मा तवल्ला अन्हुम, अदब सिखा रहे, लेटर का जवाब देने के लिए वो टाइम लेंगे, वहीं खड़े नहीं रहे, हट जाओ उनको मशवरा करने दो, तुम हट के खड़े हो जाओ। फंजुर मज़ा यरजीऊन, और देखो कि उनकी जानिब से इस लेटर का क्या जवाब मिलता है। अब हुदहुद गया, किस्सा मुख्तसर, सिफारतकारी का जो सिलसिला शुरू हुआ उसका नतीजा बिलाखिर ये हुआ कि मलिके सबा मुतियो फरमा बरदार होकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होती है, और उसके हाजिर होने से पहले सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने दरबार में मौजूद जो ताकत थी जिन्नात उन्नात की सब, तो उसके आने से पहले पलक झपकने की देर में उसके तख्त को ला लिया उन्होंने, उसके तख्त को हाजिर कर लिया। और वो जब सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में पहुंची और अपने तख्त को वहां मौजूद पाया तो उसने कहा कि हमें अंदाजा था आपकी गैर मामूली ताकत का, गैर मामूली वसाइल का, इसीलिए हम मुतियो फरमा बरदार बन के चले आए हैं। और यहां आने के बाद बाकायदा वो सुलेमान अलैहिस्सलाम के हाथ पे मुशर्रफ ब इस्लाम होती है। एक परिंदे की कोशिशों का नतीजा, एक परिंदे की कोशिश का नतीजा कि एक मुल्क की हुक्मरान औरत मुशर्रफ ब इस्लाम हो रही है। हरकत में बरकत होती है। एक परिंदे ने हरकत की, एक परिंदे ने रिपोर्टिंग की, एक परिंदा पैगाम ले गया पैगंबर का, नतीजे में देखो कि मलिका सबा मुशर्रफ ब इस्लाम हो रही है। अल्लाह ने इस वाकये की तफसीलात इसके बाद वाली आयात में बयान की है। वाकई हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले ऐसे बहुत अजीम हकायक कुरान ने हम बहुत गहराई के साथ जिक्र किए, जिसमें हमारे लिए और आपके लिए बड़ा दर्स इबरत है। रब्बुल इज्जत से हम दुआ करते हैं कि परवरदिगार आलम हम सबको, आप सबको हजरत दाऊद व सुलेमान अलैहिस्सलाम और दीगर अंबिया की जिंदगियां जो पैगाम देती हैं उस पैगाम को अपनी जिंदगियों में नाफिज करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमाइन।